राम राम बेचारे ना। और अगला टोकन होना भाई साहिल मलिक डॉट AK47 और यो है भाई पावर ट्रैक 71 लिख रखा है भाई। पीटर बेल्ट वैसे इनका ग्रुप का नाम है। गुज्जर लिखवा रखा है ट्रैक्टर पे इन्होंने। जाट वर्सेस गुज्जर कर दिया। जाट वर्सेस गुज्जर हो गया। देख लो भाई एनडी के कह रहा है जाट वर्सेस गुज्जर। भाई किसी कोने वाले ने कैंप पर ले जा रखा भाई भिजवा दो। ये हो गया भाई साहिल मलिक और जाट वर्सेस गुज्जर का मैच है भाई। यो इसमें देखेंगे भाई पहले कहा था चुट्टी घेर लो भाई, चुट्टी का था घेर लो भाई। उसका गोला लिकट गया था तो वो रुकवा दिया है साहिल मलिक का। एक राउंड जीत गया। इसको बोलते हैं आर पार। पूरा होना जमान यूरो 60 बोलने वाला भाई
भाई आगे है एकदम सेंटर लाइन ऑफ देख आर पार था भाई। बढ़िया लड़ेगा वो। हाँ एकदम बढ़िया भाई, खींच के ले रहा हो भी। कर ले गए। हाँ वो तो पुराने काफी है भाई, उसका फर्स्ट टाइम है भाई। सीधे लगा लो सीधे। ना बढ़िया जोर मारा एक ट्राई मैच और लेंगे भाई। भाई बढ़िया मैच खींचा है।